नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर आपका हमारे चैनल जिसका नाम है टेक मास्टर। और आज हम बात करने वाले हैं इस ईवो फॉक्स गेमिंग कीबोर्ड की, जो कि लुक में आप देख सकते हैं काफ़ी सुंदर और काफ़ी ड्यूरेबल भी है। क्योंकि अगर आप इसकी फिनिशिंग देखें, मैं देख रहा हूं तो ये काफ़ी अच्छी बिल्ड क्वालिटी इसकी बहुत ही बढ़िया है। अगर आप गेमिंग पर्पज़ के लिए लेना चाहते हैं तो ये काफ़ी बढ़िया है, क्योंकि ये एक मैकेनिकल कीबोर्ड को टक्कर देने वाला जैसा है। क्योंकि अगर मैं इसकी बटन से फील करूँ, देख सकते हैं इसका साउंड क्वालिटी बटन पे क्लिक की काफ़ी बढ़िया है। और इसमें लाइटिंग इफेक्ट बहुत ही बढ़िया है। अब यहाँ देख सकते हैं, यहाँ ब्राइटनेस इसका लाइट ऑफ कर सकते हैं डायरेक्ट फंक्शन से। अगर आप क्लिक करेंगे तो ब्रीदिंग इफेक्ट आएगा इसमें, देख सकते हैं ब्रीदिंग इफेक्ट हो रहा है और इससे ब्रीदिंग इफेक्ट स्टॉप हो जाएगा। तो ये है कुछ इसका खासियत। और इसकी ब्राइटनेस भी अगर आप यहाँ देख सकते हैं पेज अप डाउन में, तो यहाँ पे आपका कम अप घटा सकते हैं ब्राइटनेस इसका। ये देखिए फंक्शन से देखिए ब्राइटनेस कम हो जाता है और बढ़ा इससे सकते हैं। तो ये इसकी खासियत है। इसका बिल्ड क्वालिटी बहुत ही बढ़िया है। अगर गेमिंग पर्पज़ के लिए आप इसे 999 में ले सकते हैं। हमारे डिस्क्रिप्शन लिंक से ले लीजिए, क्योंकि उसमें आपको ऑफ़र मिलेगा इसमें। और इसकी बात करूँ तो ये काफ़ी बढ़िया है। अब देख सकते हैं बटन क्वालिटी काफ़ी अच्छी बिल्ड क्वालिटी है इसकी। और इसकी बात करूँ तो यहाँ पे कुछ बटन्स आपको दिख रहे होंगे, थोड़ा सा ये PSSL ये प्रिंट स्क्रीन का बटन है। SL आपका स्क्रॉल लॉक और पुश बैक बटन है। ये तीन थोड़ा इसमें अलग है, और बाकी बटन्स तो सेम ही है जो नॉर्मल गेमिंग कीबोर्ड में होते हैं। तो आशा आपको ये वीडियो पसंद आया हो। इस कीबोर्ड की जानकारी के लिए आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, और कुछ भी जानकारी चाहिए तो कमेंट में कमेंट कर सकते हैं। और अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, और वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ना करना भूलें। लाइक ज़रूर से ज़रूर करें। तो आशा है आपको ये वीडियो पसंद आया हो। धन्यवाद।